Hello everyone, welcome to Swadhyaya classes. My name is Vikash Yadav and today we are gonna do vowels and consonants. अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अभी तक तो हमने ABCD पढ़ा था, अब ये vowels और consonants क्या होते हैं? Vowels और consonants हमारे अल्फ़ाबेट्स के पार्ट्स होते हैं। दो पार्ट होते हैं अल्फ़ाबेट्स के, उनमें एक किसको कहते हैं vowels और एक कहते हैं consonants। आपने अपनी हिंदी में पढ़ा होगा अ आ इ ई उ ऊ ए जिनको हम स्वर कहते हैं, और व्यंजन में हम पढ़ते हैं क ख ग घ। तो ये भी उसी तरीके से है। अब हम पढ़ते हैं अ आ इ ई उ ऊ, ये सब मात्राएं होती हैं, और क ख ग घ इन सब पे हम मात्राएं लगाते हैं तो एक शब्द बनता है। तो ऐसे ही इंग्लिश के स्वर को, इंग्लिश में जो मात्राएं जिसे हम कहते हैं वो ये होती हैं ए ई आई ओ यू। अब मेरी बात आपको आ रही होगी थोड़ी थोड़ी कि ये जिनके पीछे लग जाते हैं, ये वर्ड्स जिनके पीछे लग जाते हैं वो उसके पीछे, उस वर्ड के पीछे वैसी साउंड आने लगते हैं। जैसे कि आपने अगर पिछली वीडियो मेरी देखी होगी तो मैंने आपको सारे अल्फाबेट्स के फोनिक साउंड्स कराए थे। क्या कराए थे? फोनिक साउंड्स, यानी इन अल्फाबेट्स की आवाज़ कैसी आती है। अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी तो कोई बात नहीं, आप उसको फिर से जाके देखिएगा और समझिएगा कि मैंने क्या कराया था। ओके, तो और मैं मान लेता हूँ कि चलो आपने वीडियो देखी होगी, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं। जैसे कि बी में ब का आवाज़ आता है, तो बी में अगर ए लग जाएगा साथ में उसके तो क्या आवाज़ आएगी? बै। समझ आया? ऐसे ही सी का हमने पढ़ा था, सी में किस चीज़ की आवाज़ आती है? क की। अब क, अब सी के साथ, सी के साथ ए लग जाएगा तो आवाज आएगी कै। ठीक है, अब आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ओके, सॉरी। तो ऐसे ही हम अब आगे पढ़ने जा रहे हैं कॉन्सोनेंट्स और वॉवेल्स, कुछ वर्ड्स को जोड़ के किस तरह की आवाज आती है, आज हम वो पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो कॉन्सोनेंट्स और वॉवेल्स आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे। तो आज हम पढ़ते हैं वर्ड्स को ज्वाइन करके कैसे आवाज आती है। आज हम 4 वर्ड्स, इन 4 वर्ड्स को लेंगे, एस ए टी एम। आज हम इन 4 वर्ड्स को लेंगे जिसके अंदर ए हमने अभी क्या देखा कि वो क्या है, एक वॉवेल है। क्या है? एक वॉवेल। ठीक, अब हम देखते हैं। एक बार आपको दोबारा रिमाइंड करा देता हूं कि इन सब की आवाज क्या होती है। एस, एस के अंदर आवाज आती है हमारी किसकी? स की। किसकी आवाज आती है? स की। ए के अंदर हमारे आवाज आती है ए की, ए। टी में हमारी आवाज आती है ट की, ट। और एम में हमारी आवाज आती है म की, म। कहते हैं ना म, म। टी में ट, ट। और
ए में हमारी आवाज आती है ए की, ए, और एस में हमारी आवाज आती है स की, स। ठीक है, समझ आया? चलो अब हम जोड़ के देखते हैं। हमने लिखा एस, स, स। अब उसके साथ हमने जोड़ दिया ए, तो क्या आवाज आएगी बताइए? सै। क्या आवाज आएगी? सै। क्या बना? सैड। क्या बना? सैड, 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 सैड। ठीक, अब हम, ये क्या बना फिर से? सै। अब हमने इसके पीछे लगा दिया एम, तो क्या बना? सैम। क्या बना? सैम। समझ आ रहा है? अब हम, आपको समझ आ रहा होगा धीरे धीरे कि वर्ड्स को जोड़कर कैसे पढ़ते हैं। अब टी, टी को हम क्या पढ़ते हैं? ट। टी के साथ ए जुड़ गया तो क्या बना? टे। क्या बना? टे। मेरे पीछे रिपीट करिएगा आप। अब इसके साथ हम जोड़ेंगे एम, तो क्या बनेगा? टैम। क्या बनेगा? टैम। समझ आ रहा है? ओके। अब टी के साथ हम ए फिर से जोड़ेंगे तो क्या बना? टैट। अब इसके साथ टी जोड़ देंगे हम तो क्या बन जाएगा? टैट। क्या बनेगा? टैट। अब हम इस पे आ जाते हैं, ये है एम, क्या आवाज आती है इसकी? एम, माँ, माँ। क्या आवाज आती है? माँ। अब इसके साथ हमने ए जोड़ दिया तो कैसा, कैसी आवाज आएगी? मैं। कैसी आवाज आएगी? मैं। अब इसके साथ हमने जोड़ दिया टी। देखिए मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए, मैम। देखिए मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए, मैम। देखिए मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए। देखिए मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए। देखिए मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए। जब मैं बोलता हूँ रिपीट करा कीजिए। जब मैं बोलता हूँ आपको रिपीट करने को तो आप, जब मैं बोलता हूँ आपको रिपीट करने को तो आप, जब मैं बोलता हूँ आपको रिपीट करने को तो आप मेरे पीछे रिपीट करा। जब मैं बोलता हूँ आपको रिपीट करने को तो आप मेरे पीछे रिपीट करा। जब मैं बोल रिपीट करने को तो आप मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए। रिपीट करने को तो आप मेरे पीछे रिपीट करा कीजिए। इससे आपको बोलने का तरीका आएगा कि किसको क्या पढ़ते हैं। समझ आया? अब एक बार हम रिवाइज करते हैं, हमने क्या पढ़ा? सैट, सैम, टैम, टैट, मैट, मैम। ओके, अब जरा हम एक लाइन बनाएं इसकी, एक प्रॉपर एक लाइन, मीनिंगफुल लाइन, इन्हीं में से जोड़ के, इन्हीं में से निकाल के। तो सैम sat at a mat। समझ आया? सैम sat at a mat मतलब सैम एक मैट पर बैठा है। ओके, आई होप आप लोग को आज का समझ आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम दूसरे कॉन्सोनेंट्स को दूसरे वॉवल्स के साथ जोड़ के
मीनिंगफुल वर्ड्स बनाने का कोशिश करेंगे. सो थैंक यू एवरीवन फॉर योर सपोर्ट एंड ऐसे ही वीडियो देखते रहिए. शेयर कीजिए अगर आपको पसंद आया, लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर करिए. अगर आपको समझ आया भी हो और नहीं भी आया हो तो भी ठीक है. तो ठीक है, मैं अपनी वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ. बाय.